दोस्तों, मैं संध्या और संध्या की रसोई में आप सभी का स्वागत है। आप लोगों ने चटनी तो बहुत खाई होंगी, लेकिन आज जो चटनी मैं बनाने वाली हूँ वो है क्रंची चटनी। बड़ों से लेके छोटे तक सभी लोगों को बहुत पसंद आने वाली है चटनी। चलिए आइए तो सामग्री देखते हैं, क्या क्या सामग्री चाहिए इस चटनी के लिए। आइए। हाँ जी, जैसे कि आप देख सकते हो, हरी मिर्च अपने स्वाद के अनुसार लीजिए। ज़्यादा तीखी हो तो कम लीजिए और कम तीखी हो तो थोड़ा एक्स्ट्रा डाल सकते हैं। धनिया, लहसुन, जीरा, नमक स्वाद अनुसार, टमाटर, दही ज़्यादा खट्टा नहीं लेना है, 2 चम्मच दही लेना है। और जो सीक्रेट है क्रंच लाने का वो मैं आपको बाद में बताती हूँ। आइए, लहसुन, जीरा, हरी मिर्च, धनिया ढेर सारा डालिए। सर्दी का मौसम है, धनिया बहुत आ रहा है और अच्छा भी आ रहा है और स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद भी है। और नमक स्वाद अनुसार। अभी दही डालना नहीं है। टमाटर को कट कर लीजिए, टमाटर डाल दीजिए। नमक हो सके तो थोड़ा कम रखिए, क्योंकि नमक ज़्यादा हो जाता है तो फिर कम के लिए जगह होती है, ज़्यादा के लिए कोई जगह नहीं होती। अब इसमें क्रंच के लिए मूंगफली दाना डालेंगे। इससे बहुत ही अच्छा क्रंच आएगा, लेकिन इसको बारीक नहीं पीसना है, थोड़ा सा मोटा ही रखना है, जिससे वह मुंह में आता है। भुना हुआ है, मैंने इसको हल्का सा रोस्ट कर लिया था तवे पे डालकर। आइए थोड़ा सा डालते हैं। चटनी वैसे अपनी पिस चुकी है, पूरी तैयार है चटनी। इसमें हल्का सा मूँगफली दाना डालते हैं और उसके बाद दही अभी भी नहीं डालेंगे, दही को सबसे लास्ट में डालेंगे, क्योंकि दही देखिए, जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसमें मूंगफली के कुछ दाने दिख रहे हैं। और इसमें अपन 2 चम्मच दही डालेंगे, जिससे इसमें एक क्रीमनेस स्वाद आएगा, क्रीम जैसा वो लगेगा इसमें स्वाद, जो बहुत अच्छा आता है स्वाद। और मिर्ची भी अगर ज़्यादा होंगी तो वो कम हो जाएंगी। आइए, 1 राउंड बहुत छोटा सा डालेंगे, क्योंकि उससे फिर वो दही लिक्विड ज़्यादा हो जाता है, लिक्विडी। हमारी चटनी तैयार है, हम सभी को बहुत पसंद आती है और आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए इस चटनी को। और फिर मेरे को कमेंट में बताइए किस तरह की लगी आपको चटनी। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए इस चटनी को। बहुत ही स्वादिष्ट चटनी है। हो गया।